दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि जब सर्दी हो तो कोई दवा नहीं लेनी चाहिए, लेकिन एक तरीका है सर्दी को सही करने का, जो बिल्कुल ही सिंपल तरीका है, सबके घर में अवेलेबल है। वो है मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल। इसको ऐसे लेना और खींच लेना अंदर पूरा, दोनों साइड। थोड़ा लगेगा, लेकिन कौन सी दवा मीठी होती है।